gave you my heart. फैसलाबाद में काफ़ी ज़ोर की हरिकेन चल रही है। देखना अभी ये थोड़ी देर बाद बारिश भी आने वाली है। काफ़ी तेज़ हरिकेन जैसे देख सकते हो, काले बादल आए हुए हैं। काफ़ी मज़ा किया, काफ़ी मज़ा आ रहा है यार। बारिश हो रही है काफ़ी तेज़। अभी आपको और नज़ारे दिखाता हूँ बारिश के। देखो मैं भी फुल हुआ हूँ, देख सकते हो। ये देखो जैसे हरिकेन के बाद ये आ गया, मैं अपनी गैराज में आ गया। एक मिनट, काफ़ी ज़्यादा तेज़ अभी आपको दिखाता हूँ बाहर का नज़ारा। डन। वाह यार काफ़ी मज़ा आ रहा है। मैं कसम बहुत इंजॉय कर रहा हूँ यार। आज अगर रात तक बारिश होती रहे ना तो मज़ा आ जाएगा, काफ़ी मज़ा आएगा यार बारिश में। यार काफ़ी देर के बाद बारिश हो रही है, काफ़ी मज़ा आएगा यार। एक यार काफ़ी मज़े से बारिश दिक्कत नहीं है, काफ़ी मज़ा आ रहा है, देख सकते हो आप। देख सकते हो ये बच्चे बाइक घूम रहे, तो पता नहीं नज़र आ रहे हैं कि नहीं आ रहे। वो आ रहे हैं, आए थोड़े से आए, ख्याल से आया आपको। बाइक देख सकते हो, ये काफ़ी मज़े की बारिश हो रही है गाइस। इस वीडियो के अंदर आपको मैं एक ऐसी क्लिप दिखाऊंगा ना, वो जो शाम के टाइम की है गाइस। वो अभी मैं आपको थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ। उसके ऊपर आसमान के ऊपर कुछ लिखा हुआ था, अब आप खुद गेस कर लो वो क्या था क्या नहीं था। अभी आपको मैं वीडियो दिखाता हूँ। ये देखो वो वीडियो है गाइस। अगर आपको अच्छा लगे प्लीज़ लाइक कर देना। जितने भी बंदे ये वीडियो देखें प्लीज़ लाइक कर देना। और गाइस फैसलाबाद में बारिश काफ़ी तेज हो रही है, गाड़ी भी आ रही है। देखो यार पानी काफ़ी ऊपर तक यहाँ पे हो चुका है, ये देख सकते हो आप। ये बच्चे बाहर खेल रहे हैं गली के अंदर, ये देखो यार, हटकर देख लो यार। गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी तो प्लीज़ लाइक कर देना, सब्सक्राइब कर देना। और अभी और नज़ारे देखो, ये मोटरसाइकिल है गाइस। मैं मोबाइल बाहर नहीं ले सकता क्योंकि यार बारिश हो रही है, तो पता नहीं है मोबाइल का ख़राब हो जाए, इशू हो जाएगा, इसलिए यहीं से देखो बारिश, इंजॉय करो, लाइक कर देना, सिनेमैटिक्स इंजॉय करो यार। बच्चे सारे खेल रहे हैं गाइस, बच्चे बाहर घूम रहे हैं। ये नहीं यार जूम नहीं हो रहा, बारिश है सॉरी।